देखते हुए मैं बच्चों से बोला, फक्र से। टीवी पर एक कवि शो देखते हुए मैं बच्चों से बोला, ये भी मेरे साथ का कवि, वो भी मेरे साथ का कवि, ये भी मेरे साथ का कवि, वो भी मेरे साथ का कवि। इतने में रसोई से घरवाली ने जोर से आवाज लगाई, सुन लिया, ये भी तेरे साथ का कवि, वो भी तेरे साथ का कवि, पर ये बता तू किस बात का कवि, तू किस बात का कवि। ना तुझे कोई बुलाता है, ना तू इनकी तरह टीवी पे आता है, ना 10 रुपये कविता से कमाता है, बस हमारा सर खाने को बना है क्या बिन बात का कवि, हमारा सर खाने को बना है क्या बिन बात का कवि। एक बार फिर बच्चों के सामने बेइज्जती गनगोर हो गई, पर ये बात इस बार कविता की थी, इसलिए ढीली मेरी भी सब्र की डोर हो गई, और पूरा सब्र की डोर हो गई, और जुटाकर पूरा साहस में होकर निडर बोला, भीच मुट्ठी गुस्से से भरकर बोला, तुझसे शादी करके फंस गया हूँ, इस गृहस्थी की दलदल में धस गया हूँ, वरना इस दुनिया को कब का मिल चुका होता एक बहुत बड़ा प्यार का कवि, श्रृंगार का कवि, प्यार का कवि, श्रृंगार का कवि। और तेरी बकबक ने खत्म मेरे जीवन का चैन और सुकून किया है, और तेरी बेफजूल फरमाइशों ने मेरे अंदर के कवि का खून किया है, मेरे अंदर के कवि का खून किया है। और दबा दर्द जाने कैसे आज जुबा पे आ गया, दबा दर्द जाने कैसे आज जुबा पर आ गया, कल तक न बोल पाया था जो आज सब कह गया। और मैं तो ठहरा कवि, पर मैं ठहरा कवि तो क्या, वो भी तो कवि की पत्नी 16-17 साल साथ रहकर बात सीख गई इतनी कि एक कवि की बात को कैसे पकड़ना है, कैसे तोड़ना है, और उसका छोड़ा तीर कैसे वापस उसकी तरफ मोड़ना है, कैसे उसी की तरफ मोड़ना है। वो व्यंग कसकर बोली, अलग सा मुंह बनाते हुए हंसकर बोली, पर कि प्यार का कवि तू, श्रृंगार का कवि, प्यार का कवि तू, श्रृंगार का कवि। आईने में शकल देखिए कवि, आईने में शकल देखी है कवि, ऐसा लगता है मानो पाकिस्तान से बाज कर आया है, पीड़ित शोषित मारकाट का कवि, पीड़ित शोषित मारकाट का कवि, घिसा पिटा गुस्से लात का कवि। और मैंने कहा मेरे जहन में उठता रहता है सवाल बराबर, जाने क्यों तेरे दिमाग में चलते रहते नासमझी के ख्याल बराबर। और दूर के ढोल लगे सुहाने तुझे, घर की मुर्गी लगे दाल बराबर। और कि तू एक बार जिम्मेदारी संभाल घर की, तू एक बार जिम्मेदारी संभाल ले घर की, कसम तेरे सर की फिर चमक देखना मेरे हुनर की। तो एक बार जिम्मेदारी संभाल ले घर की, कसम तेरे सर की फिर चमक देखना मेरे हुनर की। और वैसे भी तू क्या जाने वर्ल्ड क्लास मेट्रो में मेरा कितना बड़ा नाम है, तू क्या जाने वर्ल्ड क्लास मेट्रो मेरा कितना बड़ा नाम है। और मेरी कविताओं से हसीन हुई जाने कितनी ही शाम है, और वसंत के महकते फूलों सा, सावन की रिमझिम बरसात सा मनोहर कवि, सब वहाँ टेम्परेली है, एक मैं हूँ मेट्रो का धरोहर कवि, एक मैं हूँ मेट्रो का धरोहर कवि। और अफसर हो या कर्मचारी, सब मोहब्बतें लुटाते मुझ पर भारी, हिट हो जाती है वो मेरी कविता सारी की सारी। वो बोली रहने दे अब चुप हो जा, मुझे कुछ कहने दे, मतलब उसने कहा चुप हो जा कहने दे। और तेरी पल पल की खबर रखना ही मेरा काम है, तू कवि नहीं मेरा झूठ की दुकान है। और मुझे पता है तेरा वहाँ कितना बड़ा नाम है, माइक पकड़ छोड़ता नहीं तू वहाँ पूरा बदनाम है, माइक पकड़ छोड़ता नहीं तू पूरा बदनाम है। और वो ऑडियो सिस्टम तक बंद करवा देते हैं, बेचारे पर्दा तक गिरवा देते हैं, पर तेरे अंदर का बेसुरा कवि लगा ही रहता है। और माइक बंद होने के बाद भी बेशर्म तू लगा ही रहता है माइक बंद होने के बाद भी तू लगा रहता है। और पल भर के लिए भी तनिक ना विचार करता है, कविता की आड़ में तू मेट्रो वाले पे पूरा अत्याचार करता है। थोड़ा 1 मिनट के लिए 1 मिनट के लिए वो ही हो गया है तो काम पूरा अत्याचार करता है। और सुन कि 2 मिनट की पूरी मिनट 20 कर देता है, सुनाकर लंबी लंबी कविताएं उनके कानों में चीज कर देता है, उनके कानों में चीज कर देता है। और बिना पर न जाने क्यों नाकाम तुझ पर कसने को वो नकेल रहे हैं, और बिना कोई कसूर ही तुझको 20 वर्षों से तुझे झेल रहे हैं। मैंने जितना सोचा ना था वो तुझसे कहीं ज़्यादा बढ़ गई, मैं कविता तो क्या हुआ वो भी ठहरी कवि की पत्नी मुझ पर भारी पड़ गई। धन्यवाद। लो सर।